Assalamu alaikum dear students. In the previous class we have actually discussed the vector product or the cross product of two vectors and their and its respect to these observations that we have discussed in the previous class. So if we have two proper vectors v1 and v2, then their cross product, which is denoted by v1 cross v2, is defined as a vector which is perpendicular to both of them in a direction which corresponds to the advance of right-handed screw due to rotation, which carries the first vector to the second, and having modulus equal to the product of their moduli and sine of angle between them. That is, by the definition, v1 cross v2 is straight away equal to magnitude of v1, magnitude of vector v2, sine theta and cap, where magnitude of v1 is the length of v1, magnitude of v2 is the length of v2, theta is the angle between v1 and v2, and n cap is a unit vector along v1 cross v2, or we can say that n cap is a unit vector which is perpendicular to both v1 and v2. That we have discussed in the previous class, and the observations which were very much important, that is, the first observation we have discussed, if either v1 equal to 0 or v2 equal to 0, cross product must be equal to a 0 vector. And secondly, we have discussed the magnitude of cross product of two unit vectors is equal to the sine of angle between their directions. And if v1 and v2 are two perpendicular vectors, then the vectors v1, v2 and v1 cross v2 form a triad of mutually perpendicular vectors. ये भी हमने पढ़ा है. और हमने जिगरा पढ़ा है condition for parallelism. डॉट प्रोडक्ट में पढ़ा था कंडीशन फॉर परपेंडिकुलरिटी, और क्रॉस प्रोडक्ट में हमने पढ़ा है कंडीशन फॉर पैरेललिज्म. व्हेन टू प्रॉपर वेक्टर्स आर सेड टू बी पैरेलल, हाउ वी कैन प्रूव दैट टू प्रॉपर वेक्टर्स आर पैरेलल इफ देयर क्रॉस प्रोडक्ट इज इक्वल टू जीरो वेक्टर. सो इफ द डॉट प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स इज जीरो, वेक्टर्स आर ऑब्वियसली परपेंडिकुलर एज पर द डॉट प्रोडक्ट दैट वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर. And if the cross product of two vectors is equal to zero vector, then we can say that the vectors must be, but they should be non-zero vectors, and we can say that the vectors must be parallel, and that's known as the condition for parallelism of two vectors. And we have discussed the cross product of vectors is not generally commutative, it is not generally associative, but it is distributive with respect to the sum, with respect to the addition. And further we have discussed that is the cross product of unit vectors, I cross I, J cross J, K cross K equal to zero vector, I cross J is equal to K, K cross J is equal to I, K cross I is equal to J. That these observations we have discussed in the previous class. Now, our today's class is all about cross product or vector product of two vectors in terms of their rectangular components. अब अगर ये वेक्टर्स, ये प्रॉपर वेक्टर्स, ये नॉन जीरो वेक्टर्स v1 और v2 अपने रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में रिप्रेजेंट किए गए हैं, तब इनका क्रॉस प्रोडक्ट किसके बराबर होगा? वो ये जनरल डेफिनेशन है वेक्टर्स, जनरल डेफिनेशन है क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स की. लेकिन अब यही वेक्टर्स v1 और v2 अगर रिप्रेजेंट किए गए हो किन में, रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में, तब इनका क्रॉस प्रोडक्ट किसके बराबर आएगा? दैट वुड बी आवर टुडेज क्लास. So, हम ले लेंगे ये वेक्टर्स v1 और v2, इनको एक्सप्रेस करेंगे अपने रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में और देख लेते हैं कि इनका क्रॉस प्रोडक्ट फिर किसके बराबर आ रहा है. हाँ जी हाँ. सो लेट v1 बी अ वेक्टर विच हैज बीन रिप्रेजेंटेड इन टर्म्स ऑफ इट्स कंपोनेंट्स एज a1i प्लस a2j प्लस a3k एंड v2 बी अ वेक्टर विच हैज अगेन बीन रिप्रेजेंटेड इन टर्म्स ऑफ इट्स कंपोनेंट्स एज b1i प्लस b2j प्लस b3k, b2 वेक्टर्स विच आर रिप्रेजेंटेड इन टर्म्स ऑफ दियर रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स. सो देयरफॉर एक्चुअली वी आर गोइंग टू कैलकुलेट v1 क्रॉस v2. हम कैलकुलेट करने जा रहे हैं v1 क्रॉस v2, द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ दीज टू वेक्टर्स व्हेन दे आर एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ दियर रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स. And that's equal. Put the value of v1. What is that? a1i plus a2j plus a3k. हाँ जी ग्रा. इसका क्रॉस कर देना है किसके साथ? Yes, v2 के साथ, which has been expressed as b1i plus b2j plus b3k. So we have to find the cross product of these two vectors. तो पहले a1i से तीनों components को, फिर a2j से इसी तरह, और इसी तरह a3k से. तो देखते हैं क्या आएगा जिगरा. दैट्स इक्वल टू
लेकिन यहाँ पे पहले ए वन है, यहाँ पे पहले बी वन है, दे आर स्केलर्स एंड क्रॉस प्रोडक्ट इज नॉट मेंट फॉर स्केलर्स, इट इज मेंट फॉर द वेक्टर्स एंड स्केलर्स वुड बी डायरेक्टली मल्टीप्लाइड विथ ईच अदर. तो क्या होगा, ए वन इंटू बी वन दैट इज ए वन बी वन आई क्रॉस आई, सो आई क्रॉस आई, हाँ जी रहा. प्लस अब ए वन आई से बी टू जे को, तो क्या आएगा, ए वन बी टू, ए वन बी टू यस आई क्रॉस जे, सो आई क्रॉस जे. इसके बाद प्लस ए वन बी थ्री आई क्रॉस के, सो ए वन बी थ्री आई क्रॉस के. प्लस अब ए टू जे से करेंगे तो ए टू बी वन जे क्रॉस आई, ए टू बी वन जे क्रॉस आई. प्लस ए टू बी टू, ए टू बी टू जे क्रॉस जे, हाँ जिगरा. प्लस ए टू बी थ्री जे क्रॉस के, ए टू बी थ्री जे क्रॉस के. प्लस अब ए थ्री के से कर दो तो ए थ्री बी वन के क्रॉस आई, ए थ्री बी वन के क्रॉस आई, हाँ जिगर. प्लस ए थ्री बी टू के क्रॉस जे, ए थ्री बी टू के क्रॉस जे. प्लस ए थ्री बी थ्री के क्रॉस के, सो ए थ्री बी थ्री के क्रॉस के. इज दैट क्लियर? सो इंप्लाइज वी वन क्रॉस वी टू इज देन इक्वल टू, हाँ जी ग्राफ किसके बराबर आएगा, ए वन बी टू इज ए वन बी टू, ए वन बी वन सॉरी ए वन बी वन इज ए वन बी वन आई क्रॉस आई. वी नो दैट आई क्रॉस आई इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो वेक्टर, ठीक है जिगरा. तो प्लस ए वन बी टू आई क्रॉस जे, पढ़ा है हमने कि आई क्रॉस जे, आई क्रॉस के, जे क्रॉस आई, जे क्रॉस के क्रॉस आई, के क्रॉस जे, ये किसके बराबर होता है. तो इसके लिए मैंने एक सिंपल मेथड दिया था आपको कि पहले आप ले लो आई, बाद में ले लो आप जे, और लास्टली ले लो आप के. ऑर्डर ले लो फ्रॉम आई टू जे, जे टू के एंड के टू आई, ऐसे ऑर्डर ले लो. यानी पहले आई, बाद में जे, बाद में के, और फिर से वापस आई. तो जिगरा जब आप आई को क्रॉस करोगे जे के साथ तो रिजल्ट आएगा के, पढ़ा है हमने, प्रूव किया है प्रीवियस क्लास में. इसी तरह जे को क्रॉस करोगे के से तो रिजल्ट आएगा आई, इसी तरह के को क्रॉस करोगे आई के साथ तो रिजल्ट आएगा जे, यानी नेक्स्ट वेक्टर. सो आई को जे के साथ तो के आएगा, जे को के साथ तो आई आएगा, के को आई के साथ तो जे आएगा. अब अगर ऑर्डर आपका कहीं पे डिस्टर्ब हो रहा है तो इससे क्या होगा, द वेक्टर द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स इज नॉट कम्यूटेटिव. आई क्रॉस जे और वी वन क्रॉस वी टू इज अपोजिट टू दैट ऑफ वी टू क्रॉस वी वन. वी वन क्रॉस वी टू और वी टू क्रॉस वी वन का मैग्नीट्यूड सेम होगा, बट दे मस्ट बी अपोजिट इन सेंस. दैट इज वाई द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स इज नॉट कम्यूटेटिव. देयर लाइज द डिफरेंस इन देयर सेंसेस, इन देयर डायरेक्शंस. सो दैट इज वाई अगर आप आई से जे, जे से के से आई तक जा रहे हो तो ऑर्डर आपका मेंटेनड है, मतलब ये नेगेटिव साइन नहीं आएगा. तो आई क्रॉस जे क्रॉस के क्रॉस आई जे. अब ऑर्डर अगर कहीं पे डिस्टर्ब हो रहा है, सपोज आपका के क्रॉस जे उल्टा ऑर्डर है, तो के क्रॉस जे आई के बराबर आएगा लेकिन माइनस टाइम्स आई. इसी तरह अगर आप कैलकुलेट करोगे जे क्रॉस आई तो माइनस के बराबर आएगा. अगर आप करोगे आई क्रॉस के, नहीं ऑर्डर के से आई तक है लेकिन अगर आप करोगे आई क्रॉस के तो वो माइनस टाइम्स जे के बराबर आएगा. सो पुट द वैल्यूज. Here we will get a1 b1 I cross I is 0. The cross product of any vector with itself always yields a 0 vector. Plus a1 b2. So that is a1 b2. हाँ जी कर I cross j. I j. पहले I बाद में j. Order maintained है. किसके बराबर आएगा? K. So k क्या? Plus a1 b3. That is a1 b3. हाँ जी कर I cross k. I क्रॉस के ऑर्डर डिस्टर्ब हो रहा है. ये ऑर्डर है फ्रॉम K टू I, लेकिन ऑर्डर डिस्टर्ब हो रहा है I से K, तो क्या आएगा J, लेकिन माइनस टाइम J. सो माइनस टाइम J, ओके जी ग्राफ. प्लस A टू B वन, A टू B वन J क्रॉस I, J क्रॉस I, J क्रॉस I, ऑर्डर अपोजिट हो रहा है तो K के बराबर आएगा लेकिन माइनस टाइम K. सो माइनस टाइम K, ओके. प्लस A2 B2, so A2 B2 J cross J always yields a zero vector. Plus, हाँ जी A2 B3,
So that is A2, B3, J cross K. J cross K. Order maintained है तो I के बराबर आएगा. So into I. हाँ जिगर प्लस A3, B1. So A3, B1, K cross I. K cross I. Order maintained है तो J के बराबर आएगा. So into J gap. Plus. Yes. A3, B2. So A3, B2. हाँ जिगर. K cross J. K क्रॉस J ऑर्डर अपोजिट हो रहा है तो माइनस टाइमस I के बराबर आएगा. सो माइनस टाइमस I प्लस A3 B3. सो दैट इज A3 B3 K क्रॉस K विल ऑलवेज यील्ड ए जीरो वेक्टर. इज दैट क्लियर जीरा? बिकॉज यहां पे हम रीजन दे देंगे, बिकॉज I क्रॉस I इज इक्वल टू J क्रॉस J is equal to k cross k and all are equal to zero vectors. I cross j is equal to k is equal to minus times j cross I and so on. ठीक है जिगरा? I cross I, j cross j, k cross k k के बराबर होगा और ये सारे zero vectors होंगे और I cross j k के बराबर आएगा और ये होगा माइनस टाइम्स जे क्रॉस आई बिकॉज क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स इज नॉट कमिटेड टू दे मस्ट डिफर इन सेंस दे मस्ट डिफर इन दिस डायरेक्शन. सो दैट्स ऑल अबाउट वी वन क्रॉस वी टू. इंप्लाइज दिस कैन बी फर्दर रिटन एज वी वन क्रॉस वी टू इज देन इक्वल टू यस ए वन बी वन जीरो वैक्टर दैट इज जीरो वैक्टर एंड वेन जीरो वैक्टर इज एडेड विथ एनी वैक्टर दैट विल यील्ड दैट वैक्टर. सो ए वन बी वन जीरो को छोड़ो तो क्या बचेगा ए वन बी टू के कैप. So that is A1, B2, K cap. हाँ जी ग्रा. Plus into minus is minus A1, B3, J cap. Minus A1, B3, J cap. Yes. Plus into minus is again minus A2, B1, K cap. Minus A2, B1, K cap. And this is zero vector. Leave it. A2, B3, I cap is A2, B3. So plus A2, B3 I cap. हाँ जी ग्रा. यहां पे देखो A3 B1 J. So plus A3 B1 J. Yes. Plus into minus is minus. So minus A3 B2 I. Minus A3 B2 I. And this will yield a zero vector. So implies V1 cross V2 must be equal to. शाबाश जी ग्रा. So, पहले I से स्टार्ट करेंगे. यहां पे प्लस A2 B3 I है और यहां पे माइनस A3 B2 I है तो I इसमें भी I को कॉमन ले लो. क्या बचेगा A2 B3, A2 B3 माइनस A3 B2, A3 B2 into I. So into I. Is that clear जिगरा? अब J पे आ जाओ. यह है प्लस A3 B1 J, यह है माइनस A1 B3 J. तो J और J कॉमन आएगा. क्या बचेगा प्लस टाइमस A3 B1. सो A3 B1 माइनस यहां पे बचेगा A1 B3. सो A1 B3 इंटू J इंटू J. क्लियर है जिगरा? फिर लास्टली K पे आ जाओ. यह है जिगरा प्लस A1 B2 K, यह है माइनस A2 B1 K. K और K कॉमन आ रहा है तो बचेगा प्लस A1 B2 minus A2 B1 into K. So the cross product V1 cross V2 is equal to A2 B3 minus A3 B2 I plus A3 B1 minus A1 B3 J plus A1 B2 minus A2 B1 K. Since I, J, K lies there, the components, the component vectors, so that is why V1 cross V2 would be a vector. That is why the cross product of vectors is also called the vector product of vectors. But you must have come across the concept of this A2 B3 minus A3 B2. Isi tara A3 B1 minus A1 B3, A1 B2 minus A2 B1. Why? In case of determinants. So jigra, the RHS of, keep this equation as equation number first. The RHS of equation number first can be represented by the determinant. Kaun se determinant se represent hoga? देख लेते हैं जिगरा. द आर एच एस ऑफ इक्वेशन फर्स्ट, आर एच एस ऑफ इक्वेशन फर्स्ट कैन बी कॉन्वीनियंटली
can be conveniently represented by the determinant can be conveniently represented by the determinant कौन से determinant से represent होगा देख लो जिगरा can be conveniently represented by the determinant and what is that determinant determinant of I J K in the first row A1 A2 A3 in the second row B1 B2 B3 in the second row ये RHS of equation first जो है that is V1 cross V2 ये चीज जो है इस RHS of equation first के बदले हम directly लिख सकते हैं determinant of I J K in the first row A1 A2 A3 in the second row B1 B2 B3 in the second row why ऐसा क्यों देखो जिगरा क्यों because this is a determinant of square matrix of order 3 by 3 when we will keep I J K as numbers we are supposing that I J K are numbers then we can say that this determinant is a determinant of square matrix of order 3 by 3 and we know that by the concept of determinants that we have already studied in the classes that is by the concept of determinants the determinant of square matrix of order 3 by 3 can be expanded by Laplace expansion we have studied that we have learned that so Laplace expansion yahan pe apply kar do dekho jigra jab Laplace expansion apply karenge this determinant of square matrix of order 3 by 3 can be expanded can be evaluated by the method of expansion we know that expansion can be done with the help of any row any column but better convenient is to expand the determinant with the help of first row if no row or no column contains maximum number of zeros agar determinant ke kisi ek row ya kisi ek column mein bahut sare number of zeros hain तो उसी रो या उसी कॉलम से एक्सपेंड कर दो तब बहुत आसान होता है क्योंकि जीरो से एक्सपेंड करने से हमें क्या मिलेगा जीरो ठीक है जिगरा दैट्स व्हाई अगर यहां पे अब जीरोस नहीं है तो बेटर इज टू कन्वीनिएंट इज टू एक्सपेंड दिस डिटरमिनेंट तब आसान रहेगा टू एक्सपेंड दिस डिटरमिनेंट विद द हेल्प ऑफ रो फर्स्ट अब रो फर्स्ट से एक्सपेंड कर दो तो पहले क्या है जिगरा आई सो आई टाइम्स क्या बचेगा अंदर ये आई किस रो और किस कॉलम में लाइक कर रहा है फर्स्ट रो सेकंड कॉलम डिलीट दैट बाकी जो बचेगा उसका डिटरमिनेंट तो बाकी क्या बचेगा दैट इज ए वन दिस ए टू बी थ्री माइनस टाइम्स यस ए टू बी थ्री माइनस टाइम्स ए थ्री बी टू पढ़ा है हमने एक्सपेंशन कैसे करते हैं सो आई टाइम्स पहला प्लस दूसरा माइनस क्योंकि हम लेते हैं कि माइनस वन रेजर पावर आई प्लस जे पढ़ा है हमने डेफिनेशन ऑफ डिटरमिनेंट में माइनस वन रेजर पावर आई प्लस जे लेकिन इस माइनस वन रेजर पावर आई प्लस जे से क्या होता है पहली टर्म पॉजिटिव आती है क्योंकि पहला जो आई है वो लाई कर रहा है फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम में तो जब आई के बदले वन जे के बदले वन तो क्या आएगा रेजर पावर टू यानी स्क्वायर तो इसका मतलब माइनस वन रेजर पावर टू माइनस वन स्क्वायर प्लस वन आएगा तो इसे और ये जो अल्टरनेटिव टर्म्स है वो प्लस और माइनस आ जाती हैं सो पहली टर्म क्या आएगी प्लस अब देखो क्या बचता है ये और ये डिलीट करो ए टू बी थ्री ए दिस बी थ्री ए टू ए थ्री बी टू बी थ्री अब यहां पर डिटरमिनेंट अप्लाई कर दो तो डिटरमिनेंट ऑफ स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर टू बाई टू बचेगा डिटरमिनेंट ऑफ स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर टू बाई टू किसके बराबर होता है शबा जिगरा प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल माइनस प्रोडक्ट ऑफ नॉन डायगोनल एलिमेंट्स पढ़ा है हमने डिटरमिनेंट्स में तो बनेगा ए टू बी थ्री माइनस ए थ्री बी टू सो ए टू बी थ्री माइनस ए थ्री बी टू हाँ जिगरा दूसरी टर्म क्या आएगी जे वो आएगा माइनस माइनस क्यों आएगा क्योंकि जे जो है लाई कर रहा है फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम में तो इसका आयत इसका कॉलम नंबर आई है रो नंबर ये जो है वन है और कॉलम नंबर टू है तो वन प्लस टू क्या बनेगा थ्री माइनस वन रेजर पावर थ्री क्या आएगा नेगेटिव इसलिए यहां पे माइनस वन ये माइनस तो जे टाइम्स आप देखो जिगरा जे कौन से रो और कौन से कॉलम में लाई कर रहा है फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम में तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को डिलीट कर दो क्या बचेगा ए वन ए थ्री बी वन बी थ्री तो डिटरमिनेंट अप्लाई कर दो फिर से आएगा डिटरमिनेंट ऑफ स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर टू बाई टू प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल माइनस प्रोडक्ट ऑफ नॉन डायगोनल सो ए वन बी थ्री माइनस ए थ्री बी वन माइनस ए थ्री बी वन ठीक है जिगरा लास्ट टर्म क्या आएगी के सो प्लस के हम एक ही रो से एक्सपेंड करते हैं या एक ही कॉलम से एक्सपेंड करते हैं एज पर द डेफिनेशन ऑफ डिटरमिनेंट सो प्लस के टाइम्स ये प्लस क्यों आ रहा है बिकॉज के लाइज इन द फर्स्ट रो
third column, its row number is 1, its column number is 3. So 1 plus 3 will give us 4, minus 1 raised to the power 4 will give us plus 1. ठीक है जिगरा, इसलिए plus k times. अब k लाइक कर रहा है first row third column में. Delete that, बचेगा a1 a2, b1 b2. Determinant apply कर दो, तो determinant of square matrix of order 2, product order 2 by 2, product of diagonal minus product of non-diagonal. So a1 b2 minus a2 b1. A1 b2 minus a2 b1. अब ये जरा जिगरा मल्टीपल कर दो तो क्या आएगा, a2 b3i minus a3 b2i minus a3 b2i. हाँ जिगरा, माइनस से मल्टीपल कर दो, माइनस टाइम्स a1 b3j माइनस टाइम्स a1 b3j. यस, माइनस इनटू माइनस इज प्लस a3 b1j. सो प्लस a3 b1j. हाँ, प्लस k टाइम्स a1 b2. सो a1 b2k प्लस a1 b2k प्लस इनटू माइनस इज माइनस a2 b1k. सो a2 b1k. अब कंपेयर करो जिगरा इसको और गिवन रिजल्ट को जो आपको मिला है वहां पे, अब देख लो वो सेम होगा. देखो जिगरा, वहां पे पहली टर्म है या यहां पे पहली टर्म है a2 b3 i. तो a2 b3 i आ गई ये टर्म. ठीक है जिगरा, इसके बाद है माइनस a3 b2 i. इसके बाद यहां पे माइनस a3 b2 i माइनस a3 b2 i. तो आ गई जिगरा ये टर्म. ठीक है, इसके बाद माइनस a1 b3 j माइनस a1 b3 j. तो आ गई ये टर्म. इज दैट क्लियर? इसके बाद शाबाश, प्लस a3 b1 j. तो प्लस a3 b1 j आ गई ये टर्म. इसके बाद प्लस a1 b2 k. तो प्लस a1 b2 k आ गई ये टर्म. ठीक है जिगरा, इसके बाद माइनस a2 b1 k. तो इसके बाद माइनस a2 b1 k आ गई ये टर्म. ये टर्म भी, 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 ये टर्म. तो इसका ये मतलब कि इस v1 क्रॉस v2 का जो RHS है, जो यहां पे इक्वेशन फर्स्ट में हमें मिला RHS, v1 क्रॉस v2 इज इक्वल, ये RHS जो है, इस RHS को डायरेक्टली हम कॉन्वीनियंटली हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं बाय द डिटरमिनेंट ऑफ IJK a1 a2 a3 b1 b2 b3 IJK इन द फर्स्ट रो, a1 a2 a3 इन द सेकंड रो, एंड b1 b2 b3 इन द थर्ड रो. तो देयरफॉर तब क्या आएगा जिगरा, v1 क्रॉस v2 क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स व्हेन दे आर एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ देयर कंपोनेंट्स, किसके बराबर आ रहा है, शाबाश, डायरेक्टली डिटरमिनेंट ऑफ IJK यूनिट वेक्टर्स IJK इन द फर्स्ट रो. सो IJK इन द फर्स्ट रो, यस, a1 a2 a3, बट व्हाट आर दे, स्केलर कंपोनेंट्स ऑफ फर्स्ट वेक्टर. सो a1 a2 a3 द स्केलर कंपोनेंट्स ऑफ फर्स्ट वेक्टर इन द सेकंड रो, एंड b1 b2 b3 इन द थर्ड रो. But what are actually b1, b2, b3? They are the scalar components of second vector. So put the scalar components of second vector in the third row. Expand the determinant. You will directly get the cross product of two vectors in terms of the rectangular components. So ye tha ek important concept jigra, ki cross product or vector product of two vectors ko kaise evaluate karenge in terms of the rectangular components. Iska matlab ye, ki agar aapke paas do non-zero vectors hai, do proper vectors hai, suppose, V1 जिगरा आपके पास वेक्टर है विच इज i प्लस 2j प्लस 5k. सपोज ये आपके पास एक वेक्टर V1 है विच हैज बीन रिजॉल्वड इन स्पेस, हैज बीन एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ इट्स रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स. और आपके पास जिगरा एक और वेक्टर है V2 एंड दैट हैज बीन एक्सप्रेस्ड एज माइनस 2i प्लस 4j प्लस 6k, अगेन एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ देयर इन टर्म्स ऑफ इट्स रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स. एंड यू नीड टू फाइंड द क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ दीज वेक्टर्स, दैट इज V1 क्रॉस V2. तो उस समय जिगरा आपने ये नहीं अप्लाई करना है कि मैग्नीट्यूड ऑफ V1, मैग्नीट्यूड ऑफ V2, साइन थीटा एंड कैप, नहीं, इस समय जो वेक्टर्स है दैट हैव बीन रिप्रेजेंटेड इन टर्म्स ऑफ देयर रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स, तो उस समय इनका क्रॉस प्रोडक्ट किसके बराबर आएगा, डायरेक्टली डिटरमिनेंट ऑफ यस IJK, कंसिडरिंग IJK एज नंबर्स एंड IJK इन द फर्स्ट रो. सो IJK इन द फर्स्ट रो, the scalar components of first vector in the second row, what are they, 1 2 5. So 1 2 5, haan jigra, the scalar components of second vector in the third row kya hai, wo -2 4 and 6. So -2 4 and 6,
the determinant of square matrix of order 3, order 3 by 3. Evaluate that, expand that by the help, with the help of Laplace expansion. You can find a vector, and that vector must be the cross product of vectors v1 and v2. ठीक है जिगरा? So cross product of vectors in terms of rectangular components किसके बराबर आता है? Directly determinant of I, J, K in the first row, the scalar components of first vector in the second row, and the scalar components of second vector in the third row. Evaluate the determinant by with the help of Laplace expansion, जैसे by the definition of determinant, you will find a vector, and that vector must be the cross product or vector product of two vectors. This was all about the topic cross product or vector product of two vectors in terms of their rectangular components.